Hello, bachcho. Let's read this question. The question says, select correct statement with respect to Saccharum burberry. Statement number 1, originally grown in North India. Statement 2, they have high sugar content. Statement 3, they have high yield per unit area of the field. Statement 4, presence of thicker stem as compared to S. officinarum, that is Saccharum officinarum. सो इस क्वेश्चन में 4 स्टेटमेंट्स प्रोवाइड किए गए हैं और वो है सैकरम बर्बेरी ये प्लांट के बारे में। सो ये चारों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो हमें आइडेंटिफाई करनी है। सो लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन। जान लेते हैं इस क्वेश्चन का की कंसेप्ट क्या होगा। इस क्वेश्चन में हम लोग सैकरम बर्बेरी ये जो प्लांट का नाम दिया गया है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। सैकरम बर्बेरी ये एक साइंटिफिक नेम है। सो ये जो साइंटिफिक नेम है ये एक शुगर केन प्लांट का साइंटिफिक नेम है। ये शुगर केन का एक वैरायटी है और ये जो वैरायटी है ये एक एडवांस्ड वैरायटी है। एडवांस्ड वैरायटी होते हैं और ये वैरायटी को जनरली नॉर्थ इंडिया में ही एक्सटेंसिवली ग्रो करते हैं। और ये जो शुगर केन है ये शुगर केन का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है, पहली बात तो इसका जो शुगर कंटेंट है, शुगर कंटेंट ये शुगर केन में लो है। और इसका जो प्रोडक्शन है मतलब इसका जो यील्ड है वो उतना अच्छा नहीं होता है जितना होता है और एक वैरायटी में, एंड दैट इज एस ऑफिसिनेरम। यहाँ पे जो नाम दिया गया है ये नाम में यहाँ पे जो शुगर केन दिया गया है ये वैरायटी से इसका जो यील्ड है वो उससे ज़्यादा बेहतर नहीं है। सो इसका जो स्टेम है, ये वैरायटी का जो स्टेम है ये स्टेम भी क्या होता है कि उतना थिक नहीं होता है, उससे थिन होता है। सो स्टेम भी होते हैं थिन। सो स्टेटमेंट्स में आते हैं। नंबर 1 स्टेटमेंट में है ओरिजिनली ग्रोन इन नॉर्थ इंडिया, ये यहाँ पे सही है। दे हैव हाई शुगर कंटेंट, शुगर कंटेंट इसमें ये जो वैरायटी है इसमें ये लो है। सो ये हो गया इनकरेक्ट स्टेटमेंट। दे हैव हाई यील्ड पर यूनिट एरिया ऑफ द फील्ड, ये भी गलत है क्योंकि ये लो यील्ड है इसका। और प्रेजेंस ऑफ थिकर स्टेम एज कंपेयर टू एस ऑफिसिनेरम, ये एस ऑफिसिनेरम से इसका जो स्टेम का जो थिकनेस है वो कम है। सो ये ऑप्शन भी हो गया गलत। So students, hope you understood it well. Best of luck.